सो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसा आप सब। तो फ्रेंड, अगर आपकी कार के अंदर कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है कि आपके कार के जो डोर है वो काफी ज्यादा नॉइस क्रिएट कर रहे हैं, मींस अगर आपको ऐसा फील हो रहा है कि जब आप अपनी व्हीकल ड्राइव कर रहे हो नॉर्मल रोड पे भी या फिर रफ रोड पे भी, जब आप व्हीकल को ड्राइव कर रहे हो तो ड्राइवर साइड डोर से या फिर को पैसेंजर साइड से या फिर रेयर के कोई भी डोर से अगर आपको नॉइस देखने को मिल रही है तो फ्रेंड आज आप बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आए हो। फ्रेंड, बहुत से व्हीकल्स के अंदर ये प्रॉब्लम होती है। कोई अपनी न्यू व्हीकल अगर परचेस की हो या जो भी व्हीकल आपके पास है, बहुत से टाइम ऐसा होता है कि हमारे कार के जो डोर होते हैं उसमें बहुत ज्यादा नॉइस क्रिएट हो जाती है। तो आज के इस वीडियो के अंदर आपको मैं कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाला हूं कि आखिर हमारे कार के डोर से नॉइस क्यों आती है, नॉइस आने का रीजन क्या होता है और आप इस चीज को किस तरह से रिजॉल्व कर सकते हैं, वो भी पर्टिकुलर सोल्यूशन इस वीडियो के अंदर आपसे मैं शेयर करने वाला हूं। तो फ्रेंड, रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको सारी इंफॉर्मेशन डीप में और डिटेल में मिल सके। सो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, अगर कार के डोर से नॉइस आ रही है तो उसके कुछ मोस्ट कॉमन रीजन होते हैं जिस वजह से ये नॉइस हमारे कार के अंदर क्रिएट होती है। अब ये नॉइस जो फ्रेंड होती है वो किसी भी तरह की हो सकती है। कई बार हो सकता है चूचा जो आवाज आती है उस तरीके की भी हो सकती है, या फिर जो रैटलिंग नॉइस होती है, कुछ चीज टकराने की आवाज होती है तो उस तरीके की भी नॉइस हो सकती है। किसी भी टाइप की नॉइस हो सकती है ये। तो फ्रेंड, सबसे पहले जो रीजन होता है इसका वो हो जाते हैं हमारे कार के डोर बीडिंग्स। अब फ्रेंड, आपको ये तो पता होगा जो हमारे कार के चारों डोर होते हैं, चारों डोर में डोर बीडिंग्स लगी होती है। अब बहुत से टाइम क्या होता है फ्रेंड, ये बहुत ज्यादा ड्राई हो जाते हैं या फिर इसके रबर बहुत ज्यादा हार्ड हो जाते हैं, उस वजह से जो नॉइस है वो क्रिएट होती है। चाहे आप नॉर्मली अपनी व्हीकल को ड्राइव करें या किसी भी रफ रोड पे ड्राइव करें, अगर डोर बीडिंग कहीं ना कहीं प्रॉपर्ली क्लीन नहीं है, लुब्रिकेटेड नहीं है, या फिर अदरवाइज वो उसका रबर बहुत ज्यादा हार्ड हो गया है, तो उस कंडीशन में डोर नॉइस करना शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले तो आपको व्हीकल के अंदर ये चेक करना है कि डोर बीडिंग प्रॉपर्ली क्लीन है या नहीं। अगर इनकेस आपको लगता है प्रॉपर्ली वो क्लीन नहीं है या फिर प्रॉपर सेट नहीं है, तो आप किसी भी वर्कशॉप पर विजिट कर सकते हो। वहां प्रॉपर्ली जो डोर बीडिंग होती है उसे क्लीन करवा सकते हो। डोर बीडिंग को जब आप क्लीन करवाते हो तो आपकी जो नॉइस की प्रॉब्लम है वो भी रिमूव हो जाती है। तो डोर बीडिंग सबसे पहले आपको चेक करना जरूरी है, वो प्रॉपर्ली लुब्रिकेटेड है या नहीं। इनकेस अगर आपको ऐसा लगता है कि डोर बीडिंग का रबर बहुत ज्यादा हार्ड हो गया है या फिर उसके अंदर क्रैक भी कई बार फॉर्म हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में डोर बीडिंग आपको रिप्लेस कराना पड़ेगा, तब जाके आपके जो डोर की नॉइस है वो रिमूव हो पाएगी। इसके बाद फ्रेंड नेक्स्ट रीजन आ जाता है आपके डोर की लॉक्स। अब फ्रेंड, आपको ये पता होगा कि आप जब ओपन और क्लोज करते हो आपकी व्हीकल का डोर, तो एक डोर लॉक आपको आपके डोर साइड पे दिया होता है। अब कई बार क्या होता है वो लॉक कहीं ना कहीं खराब हो जाता है या फिर प्रॉपर्ली उसकी सेटिंग नहीं होती है। अब ये चीज आपको चेक करना जरूरी फ्रेंड। अगर आपको इनकेस ऐसा लगता है या किसी से भी आप चेक करवा सकते हो कि वो डोर लॉक जो है वो कहीं ना कहीं खराब हो गया है या फिर वो डोर लॉक कहीं ना कहीं कट चुका है। कई बार वो डोर लॉक जो होता है वो कट भी जाता है, तो ऐसा कुछ अगर प्रॉब्लम है, प्रॉपर्ली उसकी सेटिंग नहीं है, तो उसे आप प्रॉपर्ली सेट करवा सकते हो। इनकेस अगर आपको ऐसा लगता है कि वो डोर लॉक जो है उस पर बहुत ज्यादा कट आ गया है, उस वजह से भी कई बार रेटलिंग नॉइस आती है, तो वो डोर लॉक को आप एक सिंपली प्रोसेस कर सकते हो कि वो डोर लॉक जो है उसे आप पलटा कर लगा सकते हो। मींस अभी जिस कंडीशन में वो लगा है सिर्फ आपको उसको रोटेट करना है और देन अगेन उसको फिक्स कर देना है। उस कंडीशन में आपकी जो प्रॉब्लम है डोर नॉइस की जो आ रही है, जो रेटलिंग की आवाज आ रही है, वो भी रिमूव हो जाती है। तो सिंपली ये प्रोसेस आपको करना है। तो फिर डोर लॉक भी आपको चेक करना जरूरी है, बहुत सा टाइम उसी वजह से ये आवाज क्रिएट ज्यादा होती है। इसके बाद फ्रेंड थर्ड रीजन आ जाता है आपके कार के डोर हिंजेस। अब फ्रेंड, बहुत से टाइम क्या होता है, बाकी चीजें तो व्हीकल के अंदर अच्छी रहती है, लेकिन आपके कार के जो डोर हिंजेस होते हैं वो कहीं ना कहीं डैमेज हो जाते हैं, या फिर हो सकता है वो प्रॉपर्ली लुब्रिकेटेड नहीं है, प्रॉपर्ली उसके अंदर ग्रीसिंग नहीं है, या फिर हो सकता है वो किसी ना किसी रीजन से खराब हो चुके हैं। तो उस कंडीशन में भी वो डोर हिंजेस जो होते हैं वो काफी ज्यादा नॉइस क्रिएट करते हैं। जब भी आप व्हीकल ड्राइव करते हैं तो वो डोर हिंजेस काफी ज्यादा उसके अंदर प्ले भी बढ़ जाता है और प्रॉपर्ली लुब्रिकेटेड वो नहीं होते, इस वजह से वो नॉइस ज्यादा क्रिएट करते हैं। तो आपको चारों डोर के डोर हिंजेस चेक करना है कि उसकी कंडीशन क्या है, प्रॉपर्ली वो लुब्रिकेटेड है या नहीं, या उसके अंदर बहुत ज्यादा प्ले तो नहीं आ गया है। इनकेस अगर ज्यादा ही प्ले आ गया है तो वो कहीं ना कहीं नॉइस क्रिएट करते हैं। उस केस में डोर हिंजेस जो है उसे आपको रिप्लेस कराना पड़ जाएगा। तो डोर हिंजेस भी आपको डेफिनेटली चेक करना जरूरी, ये भी एक मेजर रीजन होता है डोर नॉइस का। इसके बाद फिर फोर्थ रीजन आ जाता है आपके कार की वेदर स्ट्रिप्स। अब बहुत सा टाइम क्या होता है फ्रेंड, जैसे कि आपने देखी जो आपकी कार की वेदर स्ट्रिप होती है, एक इनर भी होती है एक आउटर भी होती है, दो वेदर स्ट्रिप दी जाती है आपकी व्हीकल के अंदर। अब कई बार क्या होता है उसका रबर कहीं ना कहीं हार्ड हो जाता है, या बहुत सा टाइम ऐसा होता है वो वेदर स्ट्रिप कहीं ना कहीं खराब हो जाती है। तो उस कंडीशन में होता क्या है, जब पावर विंडो आप ऑपरेट करते हैं या नहीं भी ऑपरेट करते तो वो कहीं ना कहीं नॉइस क्रिएट कर देता है। अब अगर वेदर स्ट्रिप कहीं ना कहीं खराब रहेंगी तो आपके पावर विंडो में कहीं ना कहीं प्ले ज्यादा डेवलप हो जाता है। उस कंडीशन में होता क्या है, जब आप रफ रोड पे अपनी व्हीकल चलाओगे या नॉर्मली जब व्हीकल आपकी ड्राइव करते हो तो वो कहीं ना कहीं नॉइस क्रिएट करना शुरू
कर देता है। तो आपको ये भी चेक करना है कि आपके वेदर स्ट्रिप की कंडीशन क्या है। चारों डोर के अंदर इनर आउटर दोनों वेदर स्ट्रिप दी जाती है, तो चारों डोर एक बार आप चेक कर सकते हो। जिस भी डोर में आपको ऐसा लग रहा है कि नॉइज ज्यादा आ रही है तो वेदर स्ट्रिप भी एटलीस्ट एक बार आप चेक करवा सकते हो। उस रीजन से भी नॉइज बहुत ज्यादा व्हीकल के अंदर और डोर के अंदर क्रिएट होती है। इसके बाद फ्रेंड फिफ्थ रीजन आ जाता है डोर चैनल लुब्रिकेशन। अब बहुत से टाइम क्या होता है फ्रेंड, जो आपके ये पावर विंडो होता है, जो हमारे डोर चैनल्स होते हैं पावर विंडो के, उसके अंदर क्या होता है कई बार लुब्रिकेशन का इशू हो जाता है। अब बहुत से टाइम क्या होता है फ्रेंड, इस चीज पे हम ध्यान नहीं देते। हम पावर विंडो तो प्रॉपर्ली ऑपरेट अप डाउन करते ही है, लेकिन क्या होता है उसका जो चैनल होता है कई बार उसके अंदर प्रॉपर्ली लुब्रिकेशन नहीं होता। कई बार ऐसा होता है वो जो डोर चैनल होते हैं वो बिल्कुल ही ड्राई हो जाते हैं या फिर उसके अंदर डर्ट और डस्ट बहुत ज्यादा डेवलप हो जाती है। उस रीजन से होता क्या है फ्रेंड, जब भी आप व्हीकल नॉर्मली अपनी ड्राइव करते हो तो वो कहीं ना कहीं आपको नॉइज देखने को मिलती है। मींस कहीं ना कहीं रैटलिंग नॉइज आएंगी या किसी भी तरीके की एबनॉर्मल नॉइसेस आपको देखने को मिल सकती है। तो लुब्रिकेशन का यहाँ पे बहुत ज्यादा इशू हो जाता है। तो आपको सबसे पहले कोई भी आप सिलिकॉन स्प्रे आता है या फिर पावर विंडो चैनल के स्प्रे आते हैं वो आप परचेस कर सकते हो या किसी भी वर्कशॉप पे भी आप विजिट कर सकते हो। ये डोर चैनल जो होते हैं इसको प्रॉपर्ली आप लुब्रिकेट करा सकते हो। डोर चैनल को प्रॉपर्ली आप लुब्रिकेट कराते हो तो आपके इशू जो है नॉइज का वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको लगता है कोई पर्टिकुलर डोर के अंदर ये आवाज आ रही है तो प्रॉपर्ली आप उसे क्लीन करवा सकते हो, लुब्रिकेट करा सकते हो और आपका इशू जो है वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। तो लुब्रिकेशन का भी बहुत से टाइम इशू यहाँ पे देखा जाता है जिस वजह से नॉइस वहां पे क्रिएट होती है। तो यही कुछ फ्रेंड मोस्ट कॉमन रीजन होते हैं जिस वजह से हमारे डोर में नॉइस क्रिएट होती है। अब फ्रेंड ये सारी चीजें चेक करने के बाद भी अगर डोर की नॉइस नहीं रिमूव हो रही है तो एक लास्ट पर्टिकुलर इसका रीजन हो सकता है आपके डोर ट्रिम्स। अब इसके अंदर हो सकता है आपने कोई रिसेंटली वर्क कराए हो। बहुत से लोग कुछ एसेसरीज अपने व्हीकल के अंदर लगाते हैं, लाइक हो सकता है कोई स्पीकर आपने अपने कार के अंदर इंस्टॉल कराए हो जिस वजह से ये डोर ट्रिम ओपन हुई है और प्रॉपर्ली उसकी फिटमेंट नहीं हुई है, या हो सकता है डोर ट्रिम के अंदर कोई ऐसी चीज रह गई है जो कि नॉइस क्रिएट कर रही है, तो वो भी चीज हो सकती है। या प्रॉपर्ली हो सकता है कोई स्क्रू वहां पे टाइट नहीं हुआ हो, प्रॉपर्ली उसकी फिटमेंट नहीं हुई हो, इस वजह से भी ये नॉइस क्रिएट होती है। हो सकता है कोई एसेसरीज का आपने काम कराया हो, कोई स्पीकर इंस्टॉल कराए हो, या फिर जो पावर विंडो की मोटर रहती है वो कहीं प्रॉपर्ली टाइट है या नहीं, वो सारी चीजें आप चेक एक बार करवा सकते हो। एट दी एंड हो सकता है इसी का एक रीजन आपके व्हीकल के अंदर हो जिस वजह से एबनॉर्मल नॉइस आ रही है। तो फ्रेंड यही कुछ मोस्ट कॉमन रीजन रहते हैं। अब इसके सोल्यूशन सिंपल होते हैं फ्रेंड। अगर डोर बीडिंग का, जैसे कि मैंने बताया, अगर डोर बीडिंग का इशू है तो उसको आपको लुब्रिकेट करना जरूरी है, क्लीन करना डोर बीडिंग को जरूरी है। इनकेस का रबर हार्ड हुआ है तो उसे आपको रिप्लेस कराना जरूरी है, आपकी डेफिनेटली प्रॉब्लम ये सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद डोर लॉक का, जैसे कि मैंने बताया फ्रेंड, डोर लॉक का अगर रीजन आपके व्हीकल के अंदर देखने को मिलता है तो डोर लॉक सबसे पहले आपको चेक करना है उसके अंदर कोई कट तो नहीं आ गया है। अगर आपको लगता है कि उसके अंदर कुछ कट आ गया है तो सिर्फ आपको उसको रोटेट करना है और देन अगेन वैसा ही इंस्टॉल कर देना है। आपकी प्रॉब्लम जो है वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएंगी। इनकेस अगर वो डोर लॉक प्रॉपर्ली सेट हो जाता है तब आपको ये करने की जरूरत नहीं है, लेकिन इनकेस अगर प्रॉपर्ली सेट नहीं हो पाता है तो सिर्फ आपको रोटेट करके डबल से उसे लगा देना है, आपका इश्यू जो है वो सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद अगर डोर हिंजेस का इशू आपके व्हीकल के अंदर देखा जाता है उस केस में सबसे पहले आपको ये चेक करना है उसके अंदर बहुत ज्यादा प्ले तो डेवलप नहीं हो गए। अगर इन केस आपको लगता है प्ले उसमें ज्यादा नहीं हुआ है तो उस केस में उसको आपको लुब्रिकेट करना है या फिर ग्रीसिंग करना है और आपका इशू जो है वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद वेदर स्ट्रिप का अगर इशू फ्रेंड आपके व्हीकल के अंदर देखा जाता है, अगर वेदर स्ट्रिप का आपको रीजन देखने को मिल रहा है तो उस केस में वेदर स्ट्रिप सबसे पहले आपको क्लीन करना है। इन केस ऐसा लगता है वेदर स्ट्रिप का मटेरियल जो है, उसका रबर जो है वो काफी ज्यादा हार्ड हो गया है, तो उस केस में आपको वेदर स्ट्रिप को रिप्लेस कराना जरूरी है। इनर प्लस आउटर आप चेक करवा सकते हो ज्यादा कंडीशन किसकी खराब है, इनर या फिर आउटर, या फिर पॉसिबल होता है तो दोनों ही साथ में आप चेंज करवा सकते हो। और लास्ट रीजन जो मैंने आपको बताया, लुब्रिकेशन प्रॉपर होना चाहिए। जो डोर चैनल्स होते हैं जितने भी, उसमें लुब्रिकेशन प्रॉपर होना चाहिए। आप कोई भी सिलिकॉन स्प्रे जो होता है वो परचेस कर सकते हो, ऑनलाइन भी इजीली अवेलेबल हो जाता है। आप खुद भी उसको लुब्रिकेट कर सकते हो या फिर किसी भी वर्कशॉप पे विजिट करके उसे प्रॉपर्ली लुब्रिकेशन आप दे सकते हो। उससे आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली रिजॉल्व हो जाएगा। तो फिर आशा करो तो आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इन डिटेल में डेफिनेटली समझ गए होंगे कि डोर नॉइस हमारे व्हीकल के अंदर क्यों आती है और इसे हमें किस तरह से रिजॉल्व करना है। इन केस फ्रेंड अगर आपके कोई भी डाउट रह जाते हैं या फिर अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना, मतलब नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।